आज भाई उसे देख के लगा कि प्लीज जानवरों में भी प्लीज इंसानियत होती है। प्लीज इधर आया, प्लीज भाई तू निकाल दे। अरे कोई भाई तू हाँ प्लीज हेल्प। एक बस ये सारे हटा दे भाई जल्दी। हाँ प्लीज हेल्प, यहाँ मत देख जल्दी से हटा दे भाई ये प्लीज। उसकी हेल्प करने के बाद ये कैसे गिफ्ट देगा बंदे को तुमको? यार तूने तो कमाल कर दिया। अब मैं तेरे लिए कुछ लेके आया हूँ, ये ले। और अब मैं अपने बैग में से निकाल के देखो बंदर फ्रूट ये खाने के बाद कितना रहा खुश हो गया। बनाना। बस एक ही, ये एक और बनाना और दूं, ये एक और बनाना। बच्चों भी खाइए, अपने साथी को खिलाइए, ठीक है। उन्होंने भी हेल्प करी ना ये सारे के सारे पैकेट निकालने में। ये ले एक और बनाना, अब सबको खिलाइए। मैं कल और आऊंगा ना बनाना लेके, सबको के लिए आऊंगा कल बनाना।